So today we will start another lesson of our chapter, which is food and digestion. So let's begin with the learning objectives of today's lesson. So the learning objectives are, we will be able to define nutrition, enlist basic nutrients of the body, deficiencies caused by vitamins. Okay, so the question is, why do we need food? So, humans need to consume a balanced diet which contains a variety of different types of food. The main nutrients of the body are carbohydrates for energy, quick energy, proteins for the growth and repair, and fats to store energy, vitamins and minerals to keep the body healthy. ज़ाहिर सी बात है, आपको पता है कि न्यूट्रिएंट्स जो हैं किस लिए ज़रूरी हैं, आपकी प्रॉपर ग्रोथ के लिए, आपकी प्रॉपर नरिशमेंट के लिए, बॉडी हेल्थ के लिए. द अमाउंट ऑफ ईच फूड टाइप नीडेड इज रिलेटेड टू द प्रोपोर्शंस इन द फूड पिरामिड. अब यहाँ देखिए, आप फूड पिरामिड बना हुआ है, इसमें ये दिखा रहे हैं कि कौन सा फूड आपको कितनी अमाउंट में चाहिए, कार्बोहाइड्रेट कितनी अमाउंट में चाहिए, आपको प्रोटीन्स कितनी अमाउंट में चाहिए, आपको फैट्स कितनी अमाउंट में चाहिए. Which food type does the body need the most? अब यहाँ पे आप मुझे बताएं, इस पिरामिड से आपको क्या समझ आ रहा है कि कौन सा फूड सबसे ज़्यादा चाहिए होता है आपको. यहाँ सबसे बड़ा जो बॉक्स है वो किसका है? कार्बोहाइड्रेट्स का है. वेरी गुड. न्यूट्रिएंट्स इन फूड. नाउ देयर इज अ चार्ट विच इज शोइंग द डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स विच यू रिक्वायर इन योर डेली लाइफ. कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स विच इज प्रेजेंट इन फिश एंड मीट, फैट, vitamins in fruits, minerals like sodium and magnesium, and water. So the first type is, what is carbohydrates? Starchy food contains carbohydrates, jaise ki potato, which are made of long chain of identical small sugar मॉलिक्यूल्स. ये देखिए, ये आपको, ये जो चेन आपको नज़र आ रही है, डिफरेंट शुगर मॉलिक्यूल्स से बनी है. द लॉन्गर चेन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स आर ब्रोकन डाउन इनटू स्मॉलर शुगर मॉलिक्यूल्स बाय द बॉडी. द स्मॉल मॉलिक्यूल्स फ्रॉम कार्बोहाइड्रेट्स आर यूज्ड बाय द बॉडी टू रिलीज एनर्जी एंड मेक द बॉडी वर्क. कार्बोहाइड्रेट्स आर द क्विक सोर्स ऑफ एनर्जी. नाउ व्हाट आर प्रोटीन्स? Proteins like carbohydrates are made up of long chain of small molecules. In proteins, these molecules are not identical. देखिए, एक दूसरे से ये बिल्कुल नहीं मिलते, different हैं. Proteins are made up of chains, small molecules called amino acid. और proteins किससे बने हैं? Amino acid से बने हैं. और यहाँ पर there are 20 different kinds of amino acid. Proteins क्यों ज़रूरी हैं? आपकी body की growth और repair के लिए ज़रूरी हैं. Now the question is, what are fats? तो fats क्या हैं? Fats obvious सी बात है, ये फैटी एसिड के मॉलिक्यूल से बने हुए हैं. और फैट जो है वो आपकी बॉडी में एक तरह से एनर्जी स्टोरेज के फॉर्म में यूज़ होता है. आपको पता है, जब आप रोज़ा रखते हैं तो आपकी जो बॉडी है वो किस तरह एक्टिव रहती है, मतलब किस तरह पूरे दिन सर्वाइव कर पाते हैं, वो थ्रू द बॉडी, जो आपकी बॉडी में एक्स्ट्रा जो फैट स्टोर हुआ है उसकी मदद से आप सर्वाइव कर पाते हैं. Fats are also used by the body to keep heat in and to make cell membranes. Okay, vitamins also are very important, but ye kuch quantity mein aapki body ko chahiye hote hain. Vitamins are compound found in living thing and are needed in a small quantity for life processes ke liye, growth ke liye, aur aapko diseases se bachane ke liye vitamins zaruri hain. Some diseases can develop because of the lack of particular vitamins. और आपको पता है कि कुछ diseases इसलिए होती हैं क्योंकि vitamins की कमी हो जाती है. जैसे कि vitamin D की deficiency हो जाती है तो आपकी bones जो हैं वो कमज़ोर होना शुरू हो जाती हैं. Vitamins help build bones and tissues and they also help change carbohydrates and fats into energy. Vitamins, because the body cannot make most of the vitamins, ज़ाहिर सी बात है body सारे vitamins नहीं बना सकती, तो आप कुछ ऐसे fruits खा सकते हैं जिनसे आपको vitamins मिल सकते हैं, जैसे कि citrus fruit खा सकते हैं जिससे vitamin C मिलेगा, carrot खा सकते हैं जिससे vitamin A मिलेगा. Now these are the this is the chart of some fat soluble vitamins. यहाँ पर vitamin A आपको बताया जा रहा है कि ये आपको green vegetable से मिलेगा.
और इसके फंक्शन क्या है बॉडी में, हेल्दी आइज़ के लिए, हेल्दी स्किन के लिए है, टूथ डेवलपमेंट के लिए है, और इसकी टॉक्सिसिटी से क्या होता है, आपको वोमिटिंग हो सकती है, रैशेज हो सकते हैं, थक सकते हैं आप, और डिफिशेंसी से आपको नाइट ब्लाइंडनेस हो सकती है, आई इन्फेक्शन हो सकते हैं, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो सकते हैं। सेकेंड वन इज़ विटामिन डी, जो कि आपको मिल्क, एग और इन सारी डिफरेंट चीज़ों से मिलेगा। ये क्या करते हैं, प्रोमोट एब्जॉर्प्शन ऑफ फॉस्फोरस एंड कैल्शियम टू बिल्ड एंड मेंटेन बोन्स। मैंने आपको पहले ही बताया बोन्स के लिए ज़रूरी है। लॉस ऑफ एपेटाइट, हेडेक, ये सब चीज़ें इसकी टॉक्सिसिटी जब हो जाती है, और रिकेट्स जो है, जो कि जहाँ पे आपकी बोन्स जो है वो मुड़ना शुरू हो जाती हैं, और मेल फॉर्मेशन ऑफ टीथ हो जाती है। विटामिन ई जो कि वीट जर्म में, होल ग्रेन, वेजिटेबल ऑयल से मिलेगा, या आपको लिग्यूम्स से मिलेगा। तो विटामिन्स जो हैं वो रेड ब्लड सेल्स बनाते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं उनको, विटामिन ई, और जो है आपकी सेल मेम्ब्रेन को स्टेबलाइज रखते हैं, यानी कि वो ताकि आप प्रॉपर फंक्शनिंग करती रहें। इसकी टॉक्सिसिटी से क्या होता है, डाइजेस्टिव डिस्कम्फर्ट हो जाता है, यानी कि आपको कोई भी चीज़ सही से डाइजेस्ट नहीं होती। रप्चर ऑफ रेड ब्लड सेल, आपका जो ब्लड ब्लड सेल हैं उनकी उनकी एबनॉर्मेलिटीज़ हो जाती हैं अगर विटामिन ई कम हो जाए। विटामिन के ग्रीन लीफी वेजिटेबल से आपको मिलता है, इसलिए कहते हैं वेजिटेबल्स आपको ज़्यादा खानी चाहिए। खाने से पहले आपको एक बाउल वेजिटेबल्स का खा लेना चाहिए, ताकि जो है आपकी डाइट प्रॉपर हो जाए। असिस्ट इन नॉर्मल क्लॉटिंग ऑफ ब्लड, विटामिन के नहीं होगा तो आपका ब्लड क्लॉट नहीं होगा। एनीमिया हो जाता है, विच इज़ द डिफिशियंसी ऑफ ब्लड, और स्लो क्लॉटिंग ऑफ ब्लड, हेमरेज हो जाता है। अगर जाहिर सी बात है ब्लड आपका क्लॉट नहीं होगा, बहता चला जाएगा, तो क्या होगा, ऑब्वियसली ब्लड लॉस ज़्यादा हो जाएगा, और फिर इसी की वजह से डेथ हो सकती है। ओके, वॉट आर सॉल्युबल विटामिन्स, वाटर सॉल्युबल विटामिन डिजॉल्व इन वाटर, जाहिर सी बात है इसलिए वाटर सॉल्युबल कहते हैं। फूड रिच इन दीज विटामिन्स विल बी ईटन मोर ऑफन देन फूड विद फैट सॉल्युबल विटामिन्स। ओके, फ्रूट एंड वेजिटेबल आर गुड सोर्स ऑफ वाटर। वाटर सॉल्युबल विटामिन्स आर थायमिन, यानी कि B1 हो गया, B2 हो गया, B6 फॉलिक एसिड हो गया, विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड हो गया, ये सारे जो हैं वाटर सॉल्युबल विटामिन्स होते हैं। मिनरल्स, अब मिनरल्स आपको क्यों चाहिए? मिनरल्स आर सिंपल सब्सटेंसेस फाउंड इन एनवायरनमेंट दैट आर इसेंशियल टू द बॉडीज फंक्शनिंग। मिनरल आपको एक स्पेसिफिक क्वान्टिटी में चाहिए होता है। मिनरल्स आर यूज टू रेगुलेट, मिनरल्स जो हैं वो बॉडी के कुछ चीज़ें मेंटेन करते हैं, जैसे कि बोन की फॉर्मेशन हो गई, क्लॉटिंग हो गई। मोस्ट मिनरल्स आर ईदर क्विकली यूज और लॉस्ट इन वेस्ट प्रोडक्ट, देयरफॉर वी मस्ट ईट मिनरल रिच फूड डेली। आयरन इज एन एक्सेप्शन, इट टेंड्स टू कैप एंड रिसाइकल बाय द बॉडी एक्सेप्ट वेन देयर इज ब्लड लॉस। जब ब्लड लॉस हो जाता है तब आपको आयरन की, ऑब्वियसली आयरन की कमी नहीं होनी चाहिए आपके बॉडी में। आपको पता है खासकर फीमेल्स को जो है वो दिया जाता है कि आयरन आप खाएं ताकि आपकी बॉडी में कमी ना हो आयरन की। मेजर मिनरल्स यहाँ पे कौन से मेजर मिनरल्स हैं? कैल्शियम है, फॉस्फोरस, मैग्नीशियम है, पोटेशियम, सल्फर, सोडियम। कैल्शियम क्यों ज़रूरी है? आपके नर्वस सिस्टम की प्रॉपर वर्किंग के लिए ज़रूरी है, ब्लड क्लॉटिंग के लिए ज़रूरी है। अगर कैल्शियम की कमी हो जाती है तो ओस्टियोपोरोसिस हो जाता है। ओस्टियोपोरोसिस का मतलब कैल्शियम डेफिशिएंसी की वजह से बोन्स पोरस हो जाती हैं, पोर्स हो जाते हैं बोन्स में। सोडियम और पोटेशियम किस लिए ज़रूरी है? आपकी फ्लूइड जो सेल के अंदर और बाहर आता है उसकी कंसिस्टेंसी को मेंटेन करने के लिए ज़रूरी है। ज़्यादा सोडियम भी नहीं ले सकते, ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, इसलिए इसकी वजह से जो है आपको हार्ट अटैक आ सकता है और किडनी की डिजीज़ हो सकती हैं। इसके अलावा टेबल सॉल्ट इज़ वन ऑफ द मेजर सोर्स ऑफ सोडियम, जाहिर सी बात है नमक। उसके बाद डेफिशिएंसी, पोटेशियम की डेफिशिएंसी से क्या होता है, मसल आपके वीक हो जाते हैं और जो है आपका जो हार्ट बीट है वो भी एबनॉर्मल हो सकता है। थैंक यू वेरी मच, आई होप यू हैव एंजॉयड टुडेज लेक्चर, हैव अ नाइस डे।